हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैंक ब्लॉगर। तो आज की इस वीडियो में एक गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से। तो देखिए, साइट पर उन्होंने अभी ये अपडेट करा है कि जिनका भी टाइपिंग टेस्ट 21, 22 और 23 मार्च को था, जो कोरोना वायरस के चलते हुए पोस्टपोन हो चुका था, वो अभी दिसंबर के फर्स्ट और सेकंड वीक में होगा। आप नोटिस जो है उनकी साइट के ऊपर देख सकते हो। तो जैसा कि आप नोटिस उनकी साइट के ऊपर देख ही सकते हैं, द कैंडिडेट्स हु वर शॉर्टलिस्टेड फॉर द कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट एंड देयर टेस्ट वाज शेड्यूल्ड फॉर द मार्च 21st, 22nd and 23rd of 2020 and later put on hold due to COVID-19 pandemic are hereby informed that their computer typing test may now be conducted tentatively in the first and second week of December 2020. टिल देन प्लीज़ कंटिन्यू टू विजिट दिस वेब पोर्टल रेगुलरली। तो देखिए, डेट्स अभी अनाउंस नहीं हुई, लेकिन उन्होंने वीक बता दिया कि दिसंबर के फर्स्ट और सेकंड वीक में जो है वो टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। जो भी डेट्स और हमारे जो सेंटर बनेंगे वो हमें मेल के थ्रू पता चल जाएगा। तो आप अपनी टाइपिंग की तैयारी दोबारा शुरू कर दीजिए। तो 15 मार्च को जिनका टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके एग्ज़ाम के रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड करी हुई है कि किस टाइप का हमें पैसेज आया था, क्या क्या चीज़ें वहाँ पर चली थी। और कोई भी डाउट हो अगर स्ट्रोक्स के रिगार्डिंग, बैक स्पेस के रिगार्डिंग, मैंने ऑलरेडी वीडियोस अपलोड करी हुई है। तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप एक बार वो भी वीडियो ज़रूर देखना। और चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर।